आपको बजाज की सबसे घटिया चीज़ बताता हूँ। NS200 का जो चैन है ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है। बिल्कुल जैसे ही सूख जाता है तैसे ही आवाज़ करने लगता है। बिल्कुल अपनी NS का चैन सूखा हुआ है। अभी इसका आवाज़ देखिएगा कैसे नॉइस आ रही चैन से। सुना देते हैं आपको, एक मिनट। देखिए कैसे चैन आवाज़ कर रही है। ये पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। बहुत चैन में स्प्रे कर दिया है। अब देखिएगा चैन से बिल्कुल आवाज़ आना बंद हो गई। यही है NS200 का मतलब, चैन बहुत जल्दी आवाज़ करती है, पता नहीं क्या हो जाता है, यही प्रॉब्लम है। तो मैं चैन स्प्रे डालता रहता हूँ। हर 100-200 किलोमीटर पे आपको चैन स्प्रे डालना ही पड़ेगा गाइस। तो अगर चैन स्प्रे डालिएगा तब भी आवाज़ आएगी, नहीं तो आवाज़ तो ऐसे ही आती रहती। बहुत घटिया आवाज़ करती है NS चैन के मामले में। ये तो प्रॉब्लम है, 200 किलोमीटर बाद आवाज़ करने लगती है बिल्कुल बहुत ज़्यादा।